करेले के बीज, इसको हमने 10-15 दिन पहले लगाया था। तो इसमें से जब से ये प्राण निकलने शुरू हुए और थोड़े दिनों बाद बेल बननी शुरू होगी। पहले हमने स्टिक लगाई, फिर उसके बाद रस्सी से इसको बांधा इस टाइप से। देखिए, अलग अलग 6 प्लांट है ये, इसको इस टाइप से बांध दिया।